आपका नाम क्या है? विश्वनाथ लालवाणी। हाँ, आपको क्या प्रॉब्लम था? ये बहुत पुरानी खांसी कफ की तकलीफ थी। कफ की प्रॉब्लम थी। हाँ, कितने समय से? बहुत पुराना था। और अभी आप हैप्पी एक्यूप्रेशर सेंटर में आए और ट्रीटमेंट लिया, तो अभी आपको कितना फर्क है? अभी आया तो बहुत फर्क है। बहुत पहले बहुत दवाइयाँ खाई थी, तो सब जात की दवाई खाई, होम्योपैथी, आयुर्वेदिक, एलोपैथी, किसी से फर्क नहीं पड़ता था। और यहाँ पे ट्रीटमेंट के बाद यहाँ ये भी बहुत फर्क है। अभी अच्छा लग रहा है ना कफ में? हाँ। ओके, थैंक यू।